अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई एम योर होस्ट अहमद हसन एंड यू आर वाचिंग डेली प्राइस आइडिया यूट्यूब चैनल। खान में सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, फिटफाट होंगे। आज की इस वीडियो में हमने एक पीसी रेडी किया फरहान भाई के लिए। ये हमारे पास आए हैं, जड़ावाला रोड फैसलाबाद से ही आए हैं और इन्होंने हमसे एक गेमिंग पीसी रेडी करवाया। बेसिक इन्होंने गेमिंग करनी है और बाज़ का ये एडिटिंग रेंडरिंग भी कर लेंगे। तो इनसे पूछते हैं कि इनका एक्सपीरियंस कैसा रहा है और क्या क्या स्पेक्स हमने इस्तेमाल किए हैं और कितने तक का पीसी इनको मिला। अस्सलाम वालेकुम फरहान भाई। सर क्या हाल है, ठीक ठाक है? अच्छा, आपने ये पीसी लिया है तो रेट के हवाले से आपको कैसा रेट लगा है? रेट माशाल्लाह पूरी मार्केट हमने पहले घूमे हैं, ठीक है, फिर आपके पास आए हैं। माशाल्लाह सबसे आपका अच्छा रेट क्वालिटी की चीज़ आपने दी है, ठीक हो गया। सबसे बेहतरीन। अच्छा, बाकी जब आप चलाएंगे रिव्यू आप तब भी दे देंगे, कोई मसला नहीं है। अभी जस्ट इन्होंने पीसी रेडी करवाया, बाकी स्पेक्स जो लगी हैं फरहान भाई के लिए वो आपको बताते हैं कि कितने तक का पीसी बन गया। सबसे पहले इसके अंदर हमने जो प्रोसेसर लगाया वो i7 4th जनरेशन का है, 4790 प्रोसेसर है। मदरबोर्ड की बात करें H81 का मदरबोर्ड है, 128 GB SSD है, 500 GB की हमने इसके अंदर हार्ड यूज़ की है। सप्लाई की बात करें तो 600 वाट सप्लाई फुली मॉड्यूलर हमने इसके अंदर इस्तेमाल किया। फर्स्ट प्लेयर की केसिंग हमने ये आज चेक कर सकते हैं, बूस्ट की केस इस्तेमाल की है। फ्रंट पे 3 फैन है और बैक पे एक फैन है। इसके अलावा इसके अंदर जो ग्राफिक कार्ड हमने ऐड किया है वो हमने ऐड किया RX 590 8 GB ब्लू एडिशन का कार्ड है। चेक करें, नज़र भी आ रहा होगा आपको, ठीक है। तो बाकी टेस्टिंग वगैरह कर लिया, फर्म मार्क वगैरह भी इसका पूरा हमने चेक कर लिया है, टेस्टिंग कर लिया है, हर एक चीज़ ओके है। अब आपको बताते हैं कि ये पीसी कितने तक का मार्केट में चल रहा है और हमने भाई को कितने तक का रेडी करके दिया है। प्रोसेसर की जो प्राइस है वो मार्केट में 13 से 14 हज़ार चल रही है, हमने 12 हज़ार रुपये में प्रोसेसर ऐड करके दिया है। इसके अलावा जो प्रोसेसर के बाद मदरबोर्ड हमने यूज़ किया वो हमने 6 हज़ार रुपये का ऐड करके दिया है। 128 GB SSD 3000 की और हार्ड हमने इसके अंदर 2000 रुपये की ऐड करके दी है। 16 GB की जो हमने इसके अंदर रैम इस्तेमाल की है वो 6000 की है। 600 वाट सप्लाई मॉड्यूलर के अंदर इस्तेमाल की है, सबसे अच्छी जो तकरीबन न्यू में 18,000 रुपये की है, हमने इसके अंदर 9000 की ऐड की है। सप्लाई के बाद केसिंग की बात करते हैं तो 10,500 रुपये की इसकी प्राइस है। वैसे हमने 10,000 रुपये में ये केसिंग ऐड करके दी है। क्रैकर की केस है, बूस्ट की, ट्रिपल फैन और बैक पे एक फैन, RGB लाइट्स चलती हैं। लास्ट ऑफ ऑल इसके अंदर हमने जो ग्राफिक कार्ड यूज़ किया वो है RX 590 8 GB ब्लू एडिशन का ग्राफिक कार्ड है, 256 बिट के अंदर है। 1080 पे आपको ये 70-80 प्लस फ्रेम्स देता है। इसके अलावा गेमिंग अगर आपने करनी है तो डिपेंड करता है कि आप किस तरह की गेमिंग इसके अंदर कर रहे हैं। नॉर्मल गेमिंग करेंगे तो आपको ये 100 प्लस फ्रेम्स भी देगा। अगर आप कोई हैवी गेम खेलते हैं उसको आप हाई सेटिंग पे लेके जाते हैं, मीन्स के RDR2 वलहल्ला वगैरह, तो उसके ऊपर जो आपको ये FPS देगा वो तकरीबन 40 प्लस फ्रेम्स आपको ये देगा। तो बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस है इसकी, गेमिंग के लिहाज से बहुत अच्छा कार्ड है, बेस्ट फॉर गेमिंग है। अगर एडिटिंग रेंडरिंग का आपने करनी है तो वो लो लेवल पे, मीडियम लेवल पे आपकी ये कर देगा। अपग्रेडेशन इसकी ये लास्ट ऑफ ऑल है। कार्ड भी आप यहाँ तक इसके अंदर आसानी से लगा सकते हैं और मदरबोर्ड के अंदर 16 GB रैम ऑलरेडी मैंने लगा दी हुई है। बाकी फरहान भाई से एक बार फिर पूछते हैं कि आपको जो इसके ऊपर गेमिंग करनी है उसका जो एक्सपीरियंस आएगा तो वो उसका आप रिव्यू देंगे हमें सर? जी जी ज़रूर, आपको रिव्यू जरूर देंगे। माशाल्लाह से रेट आपने काफ़ी अच्छा दिया। चलें ठीक होगा, जब ये वीडियो सेंड करेंगे मुझे तो वो भी मैं साथ में लगा दूंगा। बाकी अगर आपको कोई इस तरह की बिल्ड चाहिए, आप लेना चाहते हैं तो रब्ता करके बाय करें। व्हाट्सअप नंबर चल रहा है, डिलीवरी पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है। फैसलाबाद से तो शॉप पे आके बाय कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।